अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़िदाई रसूल। तो आप देख सकते हैं हमारे मस्जिद में काम चल रहा है। ये सिर्फ ईंट पत्थर की इमारत नहीं बल्कि ये अल्लाह का घर है। यहाँ से ईमान की रोशनी फैलती है। यहाँ लगाई गई हर ईंट का सवाब हमेशा के लिए आपके नाम लिख दिया जाएगा। आइए हम सब मिलकर इस मस्जिद की तामीर में हिस्सा डालकर अपना आखिरत रोशन करें इंशाअल्लाह। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा मिनी ब्लॉग अच्छा लगे तो हमारे चैनल फ़िदाई रसूल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।